बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद है अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ जो टोटका शेयर कर रही हूँ ये है खांसी का इलाज। बाज़ औक़ात खांसी इतनी शुरू हो जाती है ज़ुकाम के बाद या वैसे ही खांसी आना शुरू हो जाती है जो कि कफ़ सिरप से भी ठीक नहीं होती। इसका ये है कि 4 लौंग लेने हैं आपने और 4-5 ही काली मिर्चें लेनी है, एक छोटी सी बड़ी इलायची लेनी मसाले वाली और थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का लेना है। इसमें प्याज नहीं डालना, कोई तड़का शुड़का नहीं डालना। थोड़े से ऑयल में ये चीज़ें तड़का लेनी है। फिर चावल धो के भिगोए हुए उसी घी में आपने फ्राई करने हैं। फिर साथ ही आपने 1 कप चावलों का लेना है तो 1 कप ही आपने मटर के दाने लेने हैं। ये सारी चीज़ें वॉश करके आपने एज़ इट इज़ इस फ्राई की हुई ये मसाले की चीज़ों में डाल के भून लेने हैं। बाद में पानी डालना है। मैं आपको इसका डेमो देती हूँ। चलें किचन में मैं जा रही हूँ। व्यूअर्स, अब ये ऑयल में आपने सारे मसाला जार डाल देने हैं और इसके बाद इसको अच्छी तरह फ्राई कर लेना है आपने। इसको रोकना नहीं है, चम्मच हिलाते जाना है। फिर इसके बाद आपने ये जब गर्म हो जाएगा तो आपने धुले हुए चावल इसमें पहले डालने हैं। फिर उसको हल्का सा फ्राई करना है, खुश्क फ्राई करना है पानी के बगैर। और इसके बाद साथ ही आपने मटर के दाने भी डाल देने हैं। मटर के दाने जब डाल देंगे तो फिर भी अच्छी तरह इनको फ्राई करना है। फ्राई करने के साथ ही आपने इसमें नमक डालना है हस्बे ज़रूरत, अपने टेस्ट के मुताबिक 1-1.5 चम्मच डाल लें या जितनी आपकी ख्वाहिश है चख लें। जितना आप खा सकते हैं ना नमक, वैसे उतना ही डाल लें। और अब इसको फ्राई करते जाएं हल्का हल्का, और आंच आपने मीडियम ही रखनी है, ज़्यादा फास्ट नहीं करना। और जब अच्छी तरह ये चीज़ें फ्राई हो जाए तो फिर इसमें 1 कप चावलों का जो लिया है उसका 2 कप पानी डाल लें और आधा कप मटरों का डाल लें, आधे से भी कम डाल लें। उसी पानी में मटरों ने गल जाना है। अब इसको फ्राई करने के बाद जब पानी आप डालेंगे तो फिर आपने अच्छी तरह इसको व्यूअर्स, ये चावल जो हैं ये खांसी में बहुत मुफीद हैं। ये आप ज़रूर बना के वैसे भी खा सकते हैं, खाइए। ये थोड़े हल्के होते हैं आम प्याज वाले तड़के की निस्बत। इसको बस सब फ्राई करके आपने इसमें जितना मैंने आपको पानी बताया है उतना आप डाल दें और फिर दम पे इसको लगा दें चावलों को। अब पानी डाल के जब ढाँप देंगे तो फिर थोड़ी देर आपने इंतज़ार करना है। और फिर व्यूअर्स मैं आपको दोबारा दिखाती हूँ खोल के। चावल ढाँपे हुए हैं। अब अगर इसमें चम्मच आपने हिलाना है तो एक दफ़ा ढक्कन खोल के हिला दें। अब देखें चावल मैं आपको दिखा रही हूँ निकाल के। इस तरह खिले खिले भी बनते हैं और टेस्ट भी बहुत अच्छा बनता है। व्यूअर्स, ये मेरा टोटका आप ज़रूर बना के देखें। इंशाल्लाह खांसी हर किस्म की ठीक हो जाएगी। बच्चों और बड़ों के लिए दोनों किस्म की खांसी के लिए ठीक है। बलगमी और सूखी खांसी में ये बहुत फ़ायदा देता है। आपको ये टोटका कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लाइक करें, शेयर करें और जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।